उसी तरह इस समय कह दिया गया 29 तारीख तो बड़ी अशोभनीय है, 29 तारीख तो उनके लिए काला दिन है। अब इसको कौन जानता था कि 29 तारीख वो पिछले दोनों काली तिथियों को, उनके घाव को भर देगी। आज की 29 तारीख कितनी शुभ है। आज सावन का महीना और भोले बाबा का प्रिय दिन सोमवार, और आज की 29 तारीख शुभ ही शुभ है। सर, अभी आपने जिक्र भी किया था, इन दो तारीखों के अलावा भी आपके व्यक्तिगत जीवन में भी 29 तारीख बड़ी महत्वपूर्ण है क्या? मैंने सब बता दिया, अब उसी को बार बार छोटी सी बात मैंने कहा 29 नवंबर 2005 को पहली बार अफजाल अंसारी के विरुद्ध किसी आपराधिक घटना का षड्यंत्र रचने का आरोप लगाकर प्राथमिकी दर्ज कराई गई, मुझे आरोपी बनाया गया। आगे चल के 29 दिसंबर 2006 को मेरे पिता स्वर्गीय सुभानुल्लाह अंसारी का निधन हुआ। फिर मैंने बताया कि 29 दिसंबर 12 साल बाद, पिता के निधन के 12 साल बाद मेरी माता स्वर्गीय राबिया बेगम का भी 29 दिसंबर को ही निधन हुआ। फिर ये भी मैंने बताया कि मेरे जीवन की एक कठिन घड़ी वो भी थी जब पिछले साल 29 अप्रैल को गाजीपुर के न्यायालय ने मेरे लिए 4 वर्ष के सजा का और 1 लाख रुपए जुर्माने का आदेश पारित कर दिया। और आज भी 29 तारीख है। यह भ्रम फैलाने की बहुत कोशिश हुई थी कि 29 का दिन तो उनके लिए बड़ा काला दिन है, लेकिन जो ऊपर बैठा है, वो विधाता, जो सृष्टि का रचयिता है, जो सबका मालिक है, उसने माननीय उच्च न्यायालय में मेरी याचिका, एक तरफ उस कुर्सी पर बैठे हुए जज को भी मिलाट कहा जाता है और एक तरफ सारे लाडों के ऊपर जो बैठा हुआ लाड है उसे भी लाड कहा जाता है। यहां हमारे वकीलों ने, आदरणीय गोपाल चतुर्वेदी जी ने, आदरणीय DS मिश्रा साहब ने, आदरणीय उपेंद्र उपाध्याय जी ने, आदरणीय अजय श्रीवास्तव जी ने कोर्ट के सामने अपना पक्ष रखा और ऊपर वाले जज के सामने गरीब जनता ने अपना दर्द उनके सामने बयान किया और परिणाम यह है जो आज मुझे न्याय मिल गया।